बावबर्फानी के दर पर पहुंची साराली खान माथे पर भस्न तिलक, हाथ में भोले नाथ का तुरिशूल और गले में आशुरवात की लाल चुनहत साराली खान ने दिखाई अपनी अमरनाथ यात्रा की जलक उचे नीचे कच्चे पहाडी रास्ते में खूब लगाए हर हर महादेव के नारे लगता है साराली खान खुद को भोले नाथ की सबसे बड़ी बॉलिवुड भक्त साबित करके ही दम लेंगी जब भी मौका मिलता है तो सारा अपने बैक पैक्स कर भोले नाथ के किसी ना किसी धाम पर यात्रा करने निकल जाती है मई के महिने में केदार नाथ की यात्रा कर लोटी सारा अली खान अब हाल ही में बाबा बरफानी के दर पर पहुँच गई बीते दिनों ही सारा अमरनाथ की यात्रा पर निकली जिसकी कुछ तस्वीरे और वीडियोज भी सामने आये थे और अब खुद सारा ने एक वीडियो के जरीय दिखाई है अपनी सम्पून अमरनाथ यात्रा की छलक सारा ने अपने इंस्ट्राग्राम अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया है जिसमें सारा को अमरनाथ यात्रा के पैदल मार्क पर चलते हुए देखा जा सकता है हरहर महादेव का नारा लगाते हुए सारा पूरे उत्साह के साथ अपनी पैदल यात्रा करती दिख रही है वीडियो में सारा रास्ते में हस्ते मुस्कुराते हुए भी नजर आ रही है जिसके बाद वो बाबा बर्फानी के नाम का जैकारा लगाते हुए पवित्र गुफा में प्रवेश कर जाती है। इसके साथ ही सारा ने अपनी एक तस्वीर भी शेयर की है जिसमें अक्ट्रिस को हिमलिंक के दर्शन करने के बाद पवित्र गुफा के सामने खड़े हुए देखा जा सकता है। माथे पर भसन तिलक, हाथ में त्रिशूल और गले में लाल चुनरी डाले सारा शिव के रंग में रंगी दिख रही है। में रखता है कि यह आज भी सुशान सिंग राजपूत को प्यार करती है। तो एक और ने लिखा है। सुशान सिंग राजपूत के साथ भगवान को समझा सारा ने। कई फैन्स तो ऐसे हैं जो कि मुस्लिम होने के बाद भी सारा अली खान की हिंदू धर्म और देवी देपताओं में आस्था की जम कर तारीफ कर रहे हैं। मैंने किसी सेलिब्रिटी किड को नहीं देखा भगवान में इतनी श्रद्धा रखते हुए। एक और फैन ने सारा की तारीफ करते हुए लिखा है। सारा एक ऐसी बॉलिवुड किड है जिसकी मुस्लिम से ज्यादा हिंदू फैन है। वैसे आपको बता दे कि सुशान्त सिंग राजपूत की भी इच्छा थी कि वो कभी अमरनाथ की यात्रा करें। हाला कि सुशान्त की इच्छा अधूरी ही रह गई थी। वहीं सारा लिखान की शिव भक्ती की जितनी तारीफ की जाए उतनी ही कम है। फिल्म केदार्नाथ की शूटिंग से पहले सारा पहली बार केदार्नाथ कनी थी, तबसे वो अब तक दो बार केदार्नाथ की यात्रा कर चुकी है। झाल झाल